हेलो दोस्त, तो ये है एस्थालिन सिरप। इसका उपयोग दमा वाला खांसी में किया जाता है। जो लगातार खांसी बार बार आता है, खांसते खांसते दम फूलता है, उसमें इसका यूज किया जाता है। इसमें इसका कॉम्पोजिशन है सल्बुटामोल सल्फेट सिरप आईपी। इसका कंपनी की बात किया जाए तो सिप्ला कंपनी का आता है। बहुत ही ब्रांड दवा है। इसका एमआरपी देखा जाए तो 19 रुपये पड़ता है। ये बहुत ही बेस्ट दवा है। ये बहुत बढ़िया काम करता है दमा वाला खांसी में, बहुत अच्छा काम करता है। इसका नाम है एस्थालिन सिरप, जो खांसते खांसते लगातार बलगम कफ गिरता है, उसी में काम करता है सिरप।